हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। हम आज बताने वाले हैं कि आपका मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डर में साउंड नहीं आ रहा तो क्या करें। चलते हैं पहले सेटिंग पे। उसके बाद यहाँ जाएंगे ऐप मेनू में, मैनेज ऐप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सर्च करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डर। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन में। नोटिफिकेशन में आपका अलाउ प्लेइंग साउंड जो है ये आपका टिक नहीं लगा होगा, उसे टिक लगा लेना है। ऐसे कर लेना है। ओके दोस्तों, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं आपका ऐसा ही जानकारी देते रहूं।